बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राना अब्दुल वाहिद ख़ान और आप देख रहे हैं अब्दुल वाहिद ख़ान यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे जी MF 265 मॉडल 1983 फॉर सेल है जी। कंडीशन में आपको दिखाता हूं। ओवरऑल ट्रैक्टर का मुकम्मल रिव्यू करेंगे। वीडियो के अंदर ही आपको इसका मोबाइल नंबर, एड्रेस, लोकेशन हर चीज़ आपको वीडियो के अंदर मिल जाएगी। वीडियो मुकम्मल देखिएगा तो इंशाल्लाह आपको ट्रैक्टर के बारे में कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि वीडियो देखते ही आपको हर चीज़ का मुकम्मल आइडिया हो जाएगा। ओवरलुक आप ट्रैक्टर की आपने देख ली है। सामान इसको हुक और छत लगा हुआ है। टायर वगैरह अच्छी कंडीशन में है। इंजन अच्छी कंडीशन में है। मॉडल 83 है। बाकी मैं आपको इसका रिव्यू करवा देता हूँ। तो सबसे पहले आप इसके देखें जी फ्रंट वाले टायर, ये कंडीशन आपके सामने है, आधे से अच्छी कंडीशन में है। बैक साइड वाले टायर देख लें जी, पक्के 13 आने टायर हैं पैंथर कंपनी के। 16/9/30 साइज़ है टायरों का, ये आपके सामने है। ये आप इसकी चेसी की कंडीशन चेक कर लें। मॉडल 83 है। नंबर इसको पंजाब का लगा हुआ है जी, शेखुपुर का नंबर है। ये इसकी शो की कंडीशन देख सकते हैं। तो इसके अलावा जी ये बाकी इसके ये जोड़ वगैरह, ये कंडीशन आपके सामने है। ये आपके सामने जी गियर बक्सा, अंडरआर्क वगैरह, सीट, और ये है जी इसका डैशबोर्ड। ओवरलुक आपने देख ली है। टायरों की कंडीशन आपके सामने है। रिम आपके सामने है। इसके बाद आते हैं जी इसकी बैक साइड पे। बैक साइड से भी आप टायर वगैरह भी देख लें। टायर पक्की कंडीशन 13 आने हैं जी। ये हुक लगी हुई है और छत वगैरह लगी हुई है। ये इसकी ट्यूबें वगैरह देख सकते हैं। ये इसकी दूसरी साइड की ट्यूब है जी, और ये इसकी हुक लगी हुई है, हांडा वगैरह ओके, जैक सिस्टम लगा हुआ है जी। इसके अलावा जी दूसरी साइड पे चलते हैं। इस साइड से इसकी कंडीशन आपने देख ली है। ये इसका फ्रंट है जी ट्रैक्टर का। दूसरी साइड से भी आपको टायरों की कंडीशन दिखाता हूँ। फ्रंट वाला टायर देख सकते हैं। ये इसके बैक साइड वाला टायर जी, दूसरी साइड का पैंथर का। कंडीशन पक्की 13 आने। बाकी ये कंडीशन देख सकते हैं जी इसकी चेसी की। ये आ गई जी दूसरी साइड पे। ये ब्लॉक की कंडीशन है। ओवरऑल जी ट्रैक्टर का आपने कर लिया है जी मुकम्मल रिव्यू। मॉडल 1983, मॉडिगार्ड वगैरह ओके कंडीशन के अंदर, शो वगैरह बिल्कुल टाइट कंडीशन में है जी। बाकी मॉडल 83 है। इंजन वाइज ओनर का करना जी फुल टाइट कंडीशन में है, और नंबर इसको लगा हुआ है जी पंजाब का। डिमांड इसकी ओनर करते हैं जी 13.25 लाख रुपये, 13,25,000। मौके पे कमी पेशी हो जाएगी। लोकेशन गुजरांवाला। जो कोई दोस्त ख़रीदना चाहे 0347 140 74 41। तो इंशाल्लाह आप मौके पे आएँ। ट्रैक्टर ने की जो कंडीशन आपने वीडियो के अंदर देखी है, यही कंडीशन आपको मौके पे मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।